हाई, वेलकम टू एपिसोड 2 ऑफ फैमिली एक्सप्लोर्स कोलाबा. नाउ ये एपिसोड 6 मंथ्स पहले शूट किया था, सो वी नॉट ब्रेकिंग एनी रूल्स, बट वेन एवर द मार्केट डज ओपन, डू मेक श्योर टू फॉलो ऑल सेफ्टी प्रिकॉशंस एंड ओनली देन गो. तो आज के एपिसोड में आई एम गोइंग टू टेक यू थ्रू कोलाबा, थ्रू माई आईज, एंड जस्ट रीलिव वॉट द मार्केट इज लाइक. सो वेन आई वेंट, समर वॉज एट द पीक एंड दैट्स वाई कलेक्शन में इतना दिख के आ रहा है विद द कलर्स एंड द प्रिंट एंड द मटीरियल. मोस्ट ऑफ द थिंग्स आर वेरी लाइट मटीरियल, लाइक द टॉप्स यू सॉ, द प्लाजोज, दीज kind of t-shirts and shorts, and sab kuch kaafi bright colors mein tha. And market ke starting mein rates thode zyada the compared to andar se, to agar aapko bahut jam ke shopping karna hai, thoda andar ja ke shopping karna. But the stores here did have a good collection. But then the Star Denim shop comes at the starting, where you find all these denim jackets for flat rupees 500 each. I actually wanted to buy 2-3, but I thought कि मैं आगे जाके देखती हूँ सस्ते में मिल रहा हो, और नहीं मिले ऐसे जैकेट्स और मैं वापस आई ही नहीं लेने. But they had all like dark colors, navy, olive, burgundy, to light pastel colors. Visit the shop अगर आपको denim jacket से बहुत सारा प्यार है जैसे मुझे है. But इनके पास skirts और pants भी थे. Then we come to a shirt shop which had different materials, prints and different kinds of fits too. Like इनके पास छोटे sizes भी थे, but ज़्यादातर बड़े sizes थे, because maybe they know that we all prefer wearing oversized shirts in summers because वो काफ़ी खुला खुला सा फील होता है. एंड देन कोलाबा गए और पजामाज नहीं लिया तो क्या किया. सो आई डिड बाई 2 शॉर्ट्स फ्रॉम द पजामाज कैटेगरी. द मोस्ट एक्यूरेट रिप्रेजेंटेशन ऑफ द कलेक्शन बैक देन वर दीज काइंड ऑफ टॉप्स, जहाँ पे आपको सिंगल कलर के टॉप्स भी मिल रहे थे इन कैंडी कलर्स, बट यू ऑल्सो हैड अ मिक्सचर ऑफ ऑल दीज काइंड ऑफ कलर्स इन वन पर्टिकुलर टॉप और वन पर्टिकुलर ड्रेस. आई होप ये स्टॉक रहा बचाओ वंस द मार्केट ओपन्स, बिकॉज आई बॉट अ फ्यू things which you'll get to see in episode 3 and they look bomb. Also a very good thing was ki yahan pe sabke liye sab tha, like half sleeves, sleeveless or full sleeves, sare variety mein there were comfortable clothes for everyone. Like the material was quite breathable and the patterns were very different, like kuch ekdam western the to kuch indo western tha, kuch proper traditional jhumke wale outfits the. And floral print was all over, like 50% of the items had a good floral print, and I love florals, so I was very happy. It was like पैराडाइज फॉर मी. एक्चुअली मैंने इस स्टॉल पे बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड किया, तो व्हाइल यू सी ऑल दीज ड्रेसेस इन डिटेल, लेट मी टेल यू अ फ्यू की पॉइंट्स. सो नंबर वन, प्लीज विजिट इन द मॉर्निंग टाइम्स, लाइक राइट व्हेन द मार्केट ओपन्स, एंड नॉट इन द इवनिंग, क्योंकि इवनिंग में नॉट ओनली क्राउड इंक्रीज बट द रेट्स ऑल्सो इंक्रीज, बिकॉज आई वॉज इन द मार्केट फॉर अ गुड 4-6 आवर्स, क्योंकि मुझे बहुत सारी शॉपिंग और बहुत सारे वीडियोज बनाने थे, लाइक पूरी सीरीज बनानी थी ना. जो चीज़ का रेट मुझे 350 सुबह बोला गया था, शाम को उसका 550 बोला गया. Secondly, a lot of vendors were accepting Google Pay. Buddhu Haley forgot to carry enough cash, and although there are ATMs close by, I don't really feel comfortable using ATMs in the markets jaldi se. 80% people took Google Pay, isliye sirf do dukaan pe mere spend hue the around 1000 rupees, to meri ekdam sort ho gayi thi trip. Then summers scream stalls and scarves, and this particular stall was my favorite for that, because yahan pe 100 rupees se start ho raha tha, but they were going in the range of 1000 as well for like luxury embroidered proper shawls. So I bought 2 scarves from the 100 rupees category and 2 from the 200 rupees category. So inke paas basically sari variety thi, is why I really liked it. Like agar aapka budget thoda affordable side pe hai to bhi aapke liye tha, and if you're looking for something exquisite to bhi inke paas tha. And sunglasses, like Kolaba sunglasses go in the same sentence always, and this particular store is what you saw in episode 1 of Shopkeepers Select My Outfit. Ye stall pe thodi zyada variety thi, but mostly yahi type ki रेंज आपको सारे स्टॉल्स में देखने मिलेगी. लाइक द टिंट्स दिस टाइम वर इनसेन, लाइक ग्रीन्स, येलोस, पिंक्स. ये टिंट्स पहले ना सिर्फ लग्जरी ब्रांड्स में मिलते थे, बट अब कोलाबा हैज़ दैट फॉर यू. एंड नॉट जस्ट द टिंट्स ऑफ द लेंसेज, इवन द फ्रेम्स हैड अ ह्यूज वैरायटी. द मेटल फ्रेम्स ऑफ कोर्स विच आर एवरग्रीन, बट दे ऑल्सो हैड थिक फ्रेम्स, लाइक मोटे जाड़े फ्रेम्स इन डिफरेंट कलर्स, लाइक वाइट, पिंक, ब्लू. इस बार बैग्स में इंडो वेस्टर्न बैग्स ज़्यादा थे, पर वेस्टर्न बैग्स भी काफ़ी अच्छे थे, लाइक क्लचेज वो ब्यूटिफुल, एंड बागेट स्लिंग बैग्स आर ऑल्सो क्वाइट नाइस. बट दीज वॉलेट्स डिड सीम टू बी द मोस्ट पॉपुलर आइटम इन कोलाबा, बिकॉज मैंने भी गिफ्टिंग के लिए एक लिया था, एंड जस्ट फॉर अराउंड 250-300 रुपीज, इट वॉज अ वेरी वेरी गुड क्वालिटी वॉलेट, बिकॉज माई फ्रेंड हुम आई गिफ्टेड इट इज स्टिल यूजिंग इट. एंड प्रिंट्स में बहुत ही ज्यादा वैरायटी थी, लाइक इकत प्रिंट्स एंड ऑल. और वही क्वर्की प्रिंट्स में भी ऑल्सो हैड सैचल्स एंड स्लिंग बैग्स, एंड दे वर इन ऑल शेप्स एंड साइज, लाइक रेक्टेंगल, सर्कल, यू नेम इट, एंड दे हैड इट दिस टाइम. और फिर एलवी कॉपी तो कैसे भूल सकते हैं. दैट इज वॉट मेड द आउटफिट गो इन द रॉन्ग डायरेक्शन इन एपिसोड 1, बट इट्स ओके, वी गोना मेक इट वर्क.
फर बैग्स भी काफ़ी ट्रेंड में थे. आई डिड एंड अप गेटिंग वन फर बैग विच इज़ वेरी क्यूट. वो आपको एपिसोड 3 में देखने मिलेगी विच इज़ गोइंग टू बी द कोलाबा हॉल. आज आप मार्केट घूम लो और एपिसोड 3 जो फ्राइडे को आएगा उसमें आपको देखने मिलेगा कि हमने क्या क्या लिया इस मार्केट से. एंड दीज आर द बागेट बैग्स आई वाज टॉकिंग अबाउट. बागेट बैग स्लैश शोल्डर बैग, आई लव देम एंड दे वर एट अ वेरी गुड डील एट द मार्केट. एंड देन ब्लैक एवरग्रीन बैग्स, व्हाई डिडंट आई गेट अ बैक पैक. अभी मैंने ऑनलाइन ऑर्डर करी है बट दिस बैग सॉर्ट ऑफ लुक्स बेटर. फिर याद है महाबलेश्वर हॉल में आपने मुझे कैसे डांटा था फॉर ओवर पेइंग फॉर जूतीज. यू वर सॉर्ट ऑफ राइट बिकॉज मुझे यही शॉप से अराउंड 650 की जूती मिली थी एक, जो बहुत ही सुंदर थी. बट आई हैव टू से कि कोलाबा हैज स्टेप्ड अप द गेम इन ट्रेडिशनल वेयर. लुक एट द वेराइटी. वेडिंग टाइप जूतीज भी है और नवरात्रि टाइप जूतीज भी है लाइक मिरर वर्क एंड एम्ब्रॉयडरी वाले. आई रियली होप इस बार नवरात्रि खेलने मिले. ऐसे तो जब लॉकडाउन नहीं था तब मैं इतना जाती नहीं थी बट अब जाने का मन कर रहा है. एंड देन वी हैव दीज लोफर्स विच गिव क्वाइट अ फॉर्मल लुक. एंड दिस रिमाइंड्स मी कि हर मॉनसून सीजन में मैं कोलाबा से तो एक दो चप्पल लेके आती थी फॉर मॉनसून. ये बार शायद रह जाएगा. बट दीज काइंड ऑफ फ्लैट्स आर नॉट द मोस्ट कंफर्टेबल आई हैव टू टेल यू. अगर ज्यादा वॉकिंग होती है ना आपकी लाइक अप टू कॉलेज, जब भी कॉलेज खुले, तो मैं ये रेकमेंड नहीं करूंगी. बट अगर आपको वॉकिंग कम है और सिर्फ यहाँ वहाँ पहनने के लिए स्मार्ट पेयर ऑफ फ्लैट्स चाहिए देन यू शुड गो फॉर दीज बिकॉज द आउटर लुक इज ब्यूटिफुल. लाइक देयर वर डिफरेंट फिनिशेस ऑल्सो, वेलवेट ग्लॉसी फिनिश, सैंडल्स थे, बूट्स थे, स्नीकर्स थे. आई फेस्ड अ लिटिल बिट ऑफ अ साइज इशू इन स्नीकर्स. नॉर्मली मेरा 40 है बट कोल्हापुरीज और ये सब में बिल्कुल साइज इशू नहीं था. इनफैक्ट द कलर रेंज वॉज आउटस्टैंडिंग. ब्लॉक हील्स ऑल्सो यू गेट फॉर क्वाइट अ गुड डील. एंड देन कोलाबा की तीसरी शान विच इज जंक ज्वेलरी. फॉर सम पीपल जंक ज्वेलरी इज वॉट दे कम फॉर इन कोलाबा बट दिस टाइम सरप्राइजिंगली गोल्डन ज्वेलरी भी काफी ज्यादा थी. लाइक इट वॉज एज मच एज सिल्वर ज्वेलरी. एंड ऑफकोर्स आफ्टर अटेंडिंग द वेडिंग आई डू अंडरस्टैंड कि सम थिंग्स गो ओनली विद गोल्डन. एंड बहुत ही सुंदर सुंदर झुमके थे, मीनाकारी वर्क वाली इयर रिंग्स भी थी. एंड इफ यू डोंट लाइक झुमकास एंड हैंगिंग स्टफ देन स्टड्स भी काफी अच्छे थे लाइक दीज इयर रिंग्स. ऑल ऑफ देम आर ब्रेथ टेकिंग. ओके नाउ आई वांट टू गेट देम ऑल. टेम्पल ज्वेलरी भी काफी ज्यादा देखने मिली दिस टाइम. लाइक बड़े बड़े चकदे वाले सिल्वर नेकलेसेस बट बीडेड नेकलेसेस भी मैंने काफी सारे देखे. सो देयर इज डिफरेंट शेप्स ऑफ द पेंडेंट्स, दिस ट्रायंगुलर पेंडेंट्स, देयर प्रॉपर चोकर्स इज वेल फॉर द हेवी ट्रेडिशनल लुक. दिस रिमाइंड्स मी ऑफ दैट बोहो गर्ल हैंड्स डाउन. एंड टॉकिंग अबाउट वेस्टर्न ज्वेलरी, डेंटी नेकलेसेस तो भर भर के थे. ईवल आई स्टफ भी बहुत सारा था. देयर वाज रोज गोल्ड, सिल्वर गोल्ड, एवरीथिंग. एंड ऑल दीज बीडेड नेकलेसेस यू नो दैट आर इन ट्रेंड, वो भी थे. व्हाई डिड आई नॉट गेट देम इन जनवरी व्हेन आई कुड हैव बीन अहेड ऑफ ट्रेंड्स. आई नीड टू कीप माय आई आउट फॉर ऑल दीज काइंड ऑफ पीसेस मोर. एंड देन कोलाबा में टेक स्टफ भी काफी अच्छा मिलता है. काफी अच्छा इन द सेंस वैरायटी काफी होती है बट क्वालिटी नॉट द बेस्ट अगेन. पर मैं फोन कवर्स ज्यादातर यहां से लेती हूं. लाइक आई बॉट 2 कवर्स फ्रॉम हियर फॉर अराउंड 480 रुपीस एंड द सेम कवर आई वाज गेटिंग अराउंड माय एरिया 800 रुपीस. तो काफी प्राइस डिफरेंस था एंड क्वालिटी वाज द एग्जैक्ट सेम. यू गेट लॉट ऑफ क्यूट वेंडर्स ऑन द वे हु सेल सॉक्स. 3 सॉक्स वर फॉर 120 एंड आई बॉट अ क्यूट बनी पेयर. एंड देन पर्सनलाइज्ड गिफ्ट्स भी आप दे सकते हैं लाइक की चेन्स एंड नेकलेसेस. सो व्हेन यू एंटर द मार्केट ऑर्डर दे दो और फिर शॉपिंग करने के बाद ऑर्डर पिक करते हो आप जा सकते हो. यू कैन एक्चुअली सी देम मेक इट इन फ्रंट ऑफ यू. एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, होम डेकोर भी काफी एंटीक पीसेस आपको मिल सकते हैं. वुडन डेकोर एंड बेल्स एंड विंड चाइम्स एंड अ लॉट ऑफ पेपर वेट क्रिस्टल्स, मार्बल शो पीसेस भी बहुत मिलते हैं. एंड ऑफ कोर्स गॉड डीटीज एज वेल. सो ऑन दिस पायस नोट लेट्स जस्ट प्रे कि थिंग्स कीप ऑन गेटिंग बेटर एंड वी विल गेट टू सी ईच अदर एंड विजिट मार्केट्स रियली सून इन अ सेफ मैनर. लॉट्स ऑफ लव टू यू एंड योर फैमिली. प्लीज बी सेफ. इफ यू एंजॉय वॉचिंग दिस वीडियो गिव इट अ थम्स अप एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल. अगर मजा नहीं आया तो बिंदास गिव इट अ थम्स डाउन. वेट फॉर एपिसोड 3 बिकॉज इट्स गोइंग टू बी एन एपिक हॉल एंड आई विल सी यू in that episode very soon. Until then, goodbye.